जमाना दर्द का बात करता है, हम दिन रात तड़पे हैं किसी की याद में। जिसकी ख्वाहिश थी वो हमें मिल ना सका, हमने रोकर मांगा था खुदा से किसी को फरियाद में। दूरी इतनी बनाई उसने कि मेरी रूह मिलने को तरसती थी। यूं खुद को तो संभाल लेता था मैं, मगर मेरी आंखें बिना मौसम के बरसती थी। जरा सोचो उस इंसान को जिसने लाखों रोते चेहरे को हंसाया होगा। अरे मैं तो शुक्रगुजार हूँ उस शख्स का जिसने फ्री फायर को बनाया होगा।